सो गाइस अब हम अपना लैपटॉप खोलते हैं ताकि हम इसमें से डीवीडी राइटर निकाल पाए एंड उसकी जगह पे कैडी को लगा पाए। सो गाइस मैं पहले ही सब कुछ अनस्क्रू कर चुका हूँ। ये मेरा डीवीडी राइटर है, मैं अनस्क्रू कर चुका हूँ। ये यहाँ पे है तो बस आपको बाहर निकालना है। ये आपने इसे बाहर निकाल दिया। नाउ सो गाइस ये है वो जो कि डीवीडी राइटर की जगह लेगा और मेरी हार्ड ड्राइव लगाएगा। सो गाइस मैं इसे पहले ही खोल चुका हूँ तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ऐसी पैकिंग में आएगा ये। आपको बाहर ही इस पे इंस्ट्रक्शंस दिख जाएगी। ये यहाँ पे हार्ड डिस्क लगेगी। So let me tell you how to install hard disk in this. So guys अब इसमें मैं अपनी हार्ड ड्राइव डालता हूँ। गाइस इसको कैडी कहते हैं। ये सेकंड प्लेस होती है हमारी हार्ड डिस्क के लिए इन लैपटॉप्स के अंदर। सो इसको ऐसे अंदर डालना है, इसको ऐसे बिल्कुल ये अच्छे से लग जाए। जब गाइस अच्छे से लग चुका है तो अब इसमें साइडों में जो स्क्रूज है उनको टाइट कर लो। तो गैस अब मेरी ये हार्ड डिस्क फिक्स हो चुकी है। अब ये निकलेगी नहीं इसमें से। अब बस हमें इसे लगाना है। सो गैस अब बारी इसको लगाने की। तो ये ऐसे अंदर घुसा दो। सो गाइस बस इसको अभी टाइट करना है। एंड डन। हमने सारी चीज़ें अच्छे से लगा दी है। अब इसको बंद करते हैं। सो गाइस ये मेरे चारों ड्राइव्स आ चुके हैं। जो कि मेरा सेकंड ड्राइव है वो है ये 3 ड्राइव्स। तो ये भी अब यहीं पे है। Thanks for watching my video. Subscribe my channel for the latest video notifications.